सेंटेड है। हाँ जी। लंबी सांस तो फाइन ब्रोंकाइल्स है, एंटीरियरली नहीं थे, पोस्टीरियरली। लंबी सांस लो। एंटीरियरली नहीं थे, पोस्टीरियर लंग्स में है। स्मोकिंग के लिए लंबी सांस लो। लंबी सांस लो। लंबी सांस लो। ठीक है, ठीक है। 2020 में टीवी हो गई थी मेरे। हाँ ठीक है। ठीक है, बिल्कुल क्लियर है। क्रैप्स आ रहे हैं तो इसका मतलब शरीर के अंदर क्या फ्लूइड है। ठीक है, अब मुझे ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल डिसाइड करना है। मुझे कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए। लुकिंग एट द बीपी, आई विल गो फॉर 20 mg शॉट ऑफ लेसिक्स। 20 mg शॉट ऑफ लेसिक्स, 1 हाइड्रोकोर्टिसोन। अगर डायबिटिक नहीं है तो, डायबिटिक है तो भी अगर कोई दिक्कत है तो आई विल गो फॉर हाइड्रोकोर्टिसोन। रेस्पिरेटरी कॉम्प्रोमाइज नहीं होने देंगे। लुक एट द सैचुरेशन, व्हाट इज द नॉर्मल सैचुरेशन? 94 से above सर। नॉर्मल सैचुरेशन है CO2 लेवल 98 above 95 सर। नो, रॉन्ग। 90 ± 5, 90 से लेकर 100 तक रहेगी। ठीक है, तो ये कितनी है? पल्स रेट सर कितनी है? 80 सर। सैचुरेशन 98। 98 है तो रेस्पिरेटरी कॉम्प्रोमाइज में पेशेंट। सो आई विल गो फॉर 1 नेबुलाइजेशन, 20 mg ऑफ लेसिक्स एंड हाइड्रोकोर्टिसोन 200 mg, क्लियर कट शॉट। इन्वेस्टिगेशंस क्या प्लान करोगे? फास्ट, विद इन 10 सेकंड्स। एक्सरे करवा सकते हैं। चेस्ट एक्सरे, वेरी गुड। एक्सरे नहीं, चेस्ट एक्सरे। यस, नेक्स्ट। CBC ESR वेरी गुड। ESR, देन USG abdomen USG abdomen pelvis। ठीक है, यस सर। मैं देखा नहीं। ठीक है, रेस्पिरेटरी कॉम्प्रोमाइज का पेशेंट है सर, क्या करवा सकते हैं? स्पायरोमेट्री करवा सकते हैं। स्पायरोमेट्री इन्वेस्टिगेशन नहीं है, वो डिफरेंट है। PFT इन्वेस्टिगेशन, स्पायरोमेट्री एक वो। ठीक है, नेक्स्ट। CBC, KFT, LFT। ठीक है, RBS, ESR। पुराना वो है, दैट कॉक्स है, वो तो दोबारा से नहीं हो गया तो क्या करवा सकते हैं? मोनटॉक्स ESR करवा सकते हैं। ठीक है, ABG कल का हमारा तो ABG का ABG बिल्कुल एक्सीलेंट बताया आपने, लेकिन सैचुरेशन ठीक था 98%। अगर ये 90 से लो होती तो आप ABG पेशेंट की इन्वेस्टिगेशन कम से कम जो मतलब जरूरी है वो, ये भी तो कंसर्न हो जाता है।